हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपके भी वन प्लस फ़ोन में आप कॉल कर रहे हैं तो आपका आवाज़ ही नहीं जा रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपने वन प्लस फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स का। इसी ऐप्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको मैनेज ऐप या फिर ऐप लिस्ट या फिर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन आएगा। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आपके वन प्लस फ़ोन में जितने भी ऐप इंस्टॉल मतलब डाउनलोड होंगे वो सारे के सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको अपने कॉल डायलर ऐप को ढूंढ लेना है। जिससे भी आप कॉल करते हैं उस ऐप को आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके ढूंढ लेना है। तो चलिए मैं अपना यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ, ऐसे आप भी स्क्रॉल डाउन करके ढूंढ लीजिएगा। ढूंढने के बाद फ्रेंड्स, आपको सिंपली उसी ऐप के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको फर्स्ट रूल आपको यहाँ पे फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा। इस पर आपको क्लिक करके देन यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टोरेज एंड कैचेस का। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे सबसे पहले तो क्लियर कैचेस कर देना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्लियर स्टोरेज या फिर आपको क्लियर ऑल डाटा मिलता होगा। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इससे आपके कोई भी नंबर या फिर कोई भी कॉल हिस्ट्री आपकी डिलीट नहीं होगी। इतना काम करिएगा। देन यहाँ से आपको एक बार बैक आना है, मान लीजिए यहाँ पे। उसका फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा परमिशंस का। इसी परमिशंस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। परमिशंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको अलाउड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा नॉट अलाउड का। तो यहाँ पे आपको देख लेना है कौन सा चीज़ आपका नॉट अलाउड में है। तो आपको सबसे पहले उसे अलाउ कर देना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरा यहाँ पे दो चीज़ जो है नॉट अलाउड में है, तो मैं सिंपली इसे अलाउ कर दूंगा। अलाउ करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको पूरा बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, एक काम लास्ट करिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपने पावर बटन को 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखना है। देन यहाँ पे आपको री स्टार्ट या फिर रिबूट का ऑप्शन मिलेगा। तो एक बार अपने फ़ोन को री स्टार्ट या फिर रिबूट कर देना है। इतना करने से फ्रेंड्स, आपके फ़ोन से कोई भी चीज़ डिलीट नहीं होगी और आपके फ़ोन के सिस्टम में जो भी प्रॉब्लम रहेगी, नेटवर्क से रिलेटेड या फिर किसी से रिलेटेड प्रॉब्लम रहेगी, वो 100% ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।